कभी हटना नहीं है। वही है दोस्तों। बाबा वही है। इधर आओ तुम। टिक टिक घोड़ा चल चल टिक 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 रखे टिक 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 घोड़ा चल चल टिक टिक टिक। लोग चिड़िया को क्योंकि हमारे पेपर हो रहे हैं तो वो चिड़िया हमारे लिए दुआ करेंगी, तो इसलिए हम लोग ने आज भी उनको डालना है। अली अभी डालेगा दाना और फिर हम लोग स्कूल जाएंगे। अली क्या कर रहे हैं? बाबा ये वाला मैंने डाला है ये चिड़िया। अली क्या कर रहे हैं? नहीं बाबा छोड़ दे, ये पड़ा हुआ है। मैंने वो ज़्यादा डाला था, अभी इन लोगों ने थोड़ा सा खाया। अच्छा चलो बस छोड़ दो, फिर रख दो। मैंने बोला रोजाना चलिए आज चलो जी। आएंगी ना फिर हाँ, उठा लो। चलो वो आपकी साइकिल किसने पे रखी हुई है? वो अंदर नहीं रखनी होती वापस? वो किसकी शौक है? चलो अंदर रखो अली जल्दी से। ले आओ। आराम से, एक मिनट रुक जाओ। ये लो। ओए तो दोस्तों हमारा टीवी बाबा ने ठीक करा दिया है और अब हमारे पेपर शुरू हो गए हैं। दुआ करें कि अच्छे पेपर होंगे। और आज हमने चिड़िया को दाना भी डाला है। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।